अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ सब मेरे भाई खैर खैरियत नाल होंगे जी। अपने वादे के मुताबिक असें जी हर 5 दिन बाद एक जोड़ा कबूतर का गिफ्ट दिया करांगे जी बजरिया कुरानदाजी। जिन्हें भाइयों मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लैन, बेल आइकन दबा लैन ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो तक पहुँच सके। जिन्हें भाई मेरी वीडियो पसंद आए वो लाइक कर दें जी। जिन्हें भाइयों कुरानदाजी हिस्सा लेना है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो इस वीडियो के तले कमेंट्स कर दें, तो अपना नंबर नाल ही कमेंट्स कर दें। इंशाल्लाह लाइव कुरानदाजी करेंगे असा, तो इंशाल्लाह उस तक भाई तक जो खुश नसीब भाई होएगा जो जोड़ा निकलेगा इनाम चो उस तक अस जरूर पहुँचावे। बहुत ही माशाल्लाह अच्छा जोड़ा है। 35 वाली मादी है, नाल बटेरा नर है। शौक करो जी भाइयों। इस जोड़े का मैं पकड़ के भी शौक कराना जी इंशाल्लाह। ये माशाल्लाह नर है जी बटेरा। है लो जी मेलियां अखां में माशाल्लाह। दूजी अख तुम शौक कराने जी। है लो जी शौक करो जी। ये दूजे पर दा शौक करो जी, दूजे कुंदे दा जी। एक कबूतरी जिस बटेरे नर लगी नाल। भी शौक करो जी। जोड़े किसी किस्म का फॉल्ट नहीं है जी, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल पास जोड़ा है। अंडे बच्चे की इंशाल्लाह गारंटी है इस जोड़े की। जो इस बाई को जाएगा इंशाल्लाह याद करेगा दफ़ा जी। तो जी उड़ के कबूतरी की हालत बुरी हुई है। तको जी हम पंजे भी शो करा देने। लो जी चेक करो जी। 35 वाली कबूतरी बटेरा नर। जिन्हें भाइयों कुरानदाजी जिसा लेना वो जनाब जी कमेंट्स करन, अपना नंबर नाल तला कमेंट्स करन, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेहरबानी जी।